तो ये मेरे पास रॉनिन का TKL वाला कीबोर्ड है, EvoFox रॉनिन। इसको अनबॉक्स कर लेते हैं, देखते हैं अंदर इसके अंदर हमें क्या क्या मिलता है। ये फ्लिपकार्ट से ऑर्डर करा था ऑफर में, 2500 या 2600 के आसपास ये पड़ा था, ज़्यादा डिस्काउंट तो नहीं था, बट फिर भी इस प्राइस रेंज में एक बढ़िया कीबोर्ड है। इसके कंपैरिजन में हमारे पास पोर्टोनिक्स का भी कीबोर्ड था, हाइड्रा 10 वाला, लेकिन वो आउट ऑफ स्टॉक हो गया था और प्लस वो वायरलेस भी था, तो वायरलेस कीबोर्ड नहीं ज़रूरत थी। ये वायर्ड कीबोर्ड है तो इससे काम चल गया। ऐसा कुछ हमारे पास ये पैकेज आता है। इसमें लिखा हुआ है 9 लेयर गैस्केट स्ट्रक्चर है, 5 पिन हॉट स्वैपेबल है, पर की प्रिज्म RGB है, बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें। अब ये जो सारे क्लेम्स है ये 100% ट्रू नहीं होते। मैंने बहुत सारी वीडियोस देखे थे जिसमें ये 9 लेयर का स्ट्रक्चर प्रॉपर्ली मेंटेन नहीं था, बस गिनती के लिए इन्होंने 9 लेयर्स लिख दिया है यहाँ पर। हाई परफॉर्मेंस मैकेनिकल कीबोर्ड है। थोड़ा सा और जान लेते हैं इसके बारे में। देखो गैस्केट माउंटिंग टेक वही, इसके बारे में बहुत सारा इन्होंने हाईलाइट कर रखा है, बट ये उतना एडवांस है नहीं। मतलब आपको इस रेंज में उससे ज़्यादा और क्या ही आप एक्सपेक्ट करोगे, तो रेंज के हिसाब से आई थिंक सही है। फुल्ली कस्टमाइजेबल कीबोर्ड, आपको ये चाइनीज सॉफ्टवेयर मिलता है जो लगभग सारे कीबोर्ड्स के साथ सिमिलर ही मिलता है। अब हाइड्रा वाला खरीदोगे तो भी ऐसा ही रहेगा। फिर यहाँ पे कुछ फीचर्स दिखे हैं, रेड स्विचेस इसमें है जो बढ़िया ऑटोमी के ओरिजिनल स्विचेस हैं, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। 1000 हर्ट्ज, ये सारी चीज़ें आप, ये एंटी घोस्टिंग भी है, मतलब ये सारी बेसिक फीचर्स हैं जो रहते ही हैं यहाँ पर। और एक वॉल्यूम कंट्रोलर भी है, देखेंगे वो प्रीमियम है या नहीं है या कैसा है। सुनने में आ रहा था, लोग कह रहे थे ये काफ़ी चीप है, बट लेट्स अनबॉक्स इट फर्स्ट। तो इस तरीके से आता है। सील थोड़ा सा टूटा हुआ है, तो आप देखोगे अभी मैंने आपके सामने अनबॉक्स किया, बट सील थोड़ा सा खुला हुआ है, बट कोई बात नहीं, ऐसे कोई सील नहीं है, सेलो टेप जैसा ही लगा हुआ है। बट वी विल सी क्या रहता है, शायद अगर रिटर्न किया हुआ कुछ प्रोडक्ट हो तो देखेंगे। खोल लेते हैं इसको, ओपन कर लेते हैं। तो इस तरीके से ये खुलता है। यहाँ पर हमें एक ऐसे कवर सा पेपर सा दिया हुआ है, प्ले विथ पावर। फिर यहाँ पे वारंटी स्टेटमेंट है और यूज़र मैनुअल है, बेसिक्स यहाँ पे बताएंगे। और इस जगह पे आई थिंक दूसरे कीबोर्ड्स के साथ ऐसे चिपकाने वाला भी मिला था, इसमें नॉर्मल ऐसे पैम्पलेट्स दिए हुए हैं। फिर ये आता है हमारा कीबोर्ड निकाल लेते हैं। पैकेजिंग ठीक ठाक है, बेसिक पैकेजिंग है। और यहाँ पे हमारे पास एक और डब्बा आता है जिसमें आई थिंक इसका केबल है, तो पहले केबल चेक कर लेते हैं। तो ये हमें कीज़ निकालने के लिए मिल रहा है, यहाँ पे स्वैप करने के लिए इसकी काफ़ी ज़रूरत पड़ेगी। और ये हमारे पास केबल है, तो ब्रेडेड केबल आता है यहाँ पे, इसके अंदर भी और भी कुछ है। और ये हमें 5 जो स्विचेस हैं, 5 नहीं 4 स्विचेस जो है वो मुझे यहाँ पर एक्स्ट्रा मिल रहे हैं। आई थिंक इतने ही मिलने वाले, तो ये एक्स्ट्रा कुछ स्विचेस भी दिए हैं, अगर कुछ ख़राब हो जाता है तो आप इनको स्वैप कर सकते हैं। और ये हमारे पास ब्रेडेड वायर आया है, बढ़िया है, डिसेंट क्वालिटी है। आजकल लगभग सभी कीबोर्ड्स के, अगर आप इससे सस्ते वाले रेंज में भी जाते हो तो वहाँ पर भी आपको ब्रेडेड केबल्स आराम से मिल जाते हैं, तो ये कोई बड़ी बात नहीं है। मेन जो हमारा प्रोडक्ट है वो कीबोर्ड है, और इस रेंज में 2-3 ही ऑप्शंस हैं आपके पास। इस रेंज में मतलब 2000-2500 से लेके 3000 के बीच में, और उसमें एक वन ऑफ द बेस्ट ऑप्शन यही है। अब अगर आप इसको दूर से ऐसे देखते हो, फोटो वगैरह में, आप वीडियो में देख रहोगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा ये भारी लग रहा होगा, बट ये उतना भारी है नहीं, क्योंकि ये थोड़ा छोटा भी कीबोर्ड है। मेरे पास इससे एक सस्ता कीबोर्ड है, ये मेरे पास रेड गियर वाला है, थोड़ा पुराना हो गया, इसकी कीज़ वगैरह खो गए हैं, बट ये सही चलता है। इसमें RGB की बहुत ज़्यादा दिक्कत आ रही थी। ये भी मैकेनिकल है, कोई ओरिजिनल स्विचेस नहीं है इसमें, ब्लू स्विचेस आपको देखने मिलेंगे, बट ये हेवी है। अगर आप ये वाला पोर्शन इसका देखोगे, जो बोर्ड है हमारे पास वो मेटल का बोर्ड आता है यहाँ पे, बट इस जगह पे मेटल यूज़ नहीं किया गया। ये 100% कीबोर्ड भी है, इसलिए भी थोड़ा भारी आप बोल सकते हो, बट वैसे भी देखा जाए तो ये थोड़ा हल्का कीबोर्ड है। अब ये हल्का होने इसका एडवांटेज या डिसएडवांटेज है, ये डिपेंड करता है आप किस पर्सपेक्टिव से देख रहे हो। बट अगर पहली नज़र में ऐसे देखा जाए ना तो बिल्ड क्वालिटी उतना ज़्यादा आपको बढ़िया नहीं लगती है। तो मैंने और ज़्यादा कीबोर्ड्स कंपेयर नहीं करे, जैसे मेरे पास और भी कीबोर्ड्स नहीं है, तो मैं नहीं ये बता सकता आपको कि जो इसके कंपटीशन में कीबोर्ड आते हैं उनकी क्वालिटी कैसी होगी। शायद उनकी भी क्वालिटी ऐसी ही हो, मतलब मिनिमलिज्म के चक्कर में लोग लाइटर मटेरियल्स में शिफ्ट हो जाते हैं, तो वो हो सकता है। तो ये बेसिक कीबोर्ड है, इस सबको हटाते हैं साइड में। कीबोर्ड के बारे में बात करते हैं। आपको यहाँ पर ये वाला जो हमें नज़र आ रहा है, ये मेटल का नॉब है, और ये मेटल का नॉब जो है वो बहुत ज़्यादा स्टर्डी है। स्टर्डी मतलब इतना ज़्यादा इजी टू यूज़ नहीं है। तो अगर आपको लग रहा है कि बड़े आसानी से आप चेक कर लोगे, वॉल्यूम वगैरह चेंज कर लोगे, तो अभी तो मैंने मैट में रखा है, और यहाँ पे ग्रिप करने के लिए हमारे पास ये पैड्स दिए हुए हैं, इसलिए कोई दिक्कत नहीं आ रही। बट अगर आपका थोड़ा स्लिपी सरफेस होगा, या फिर आप मान लीजिए एक बार ये स्टैंड ऑन करके रखते हो, तो आपको कभी कभी थोड़ी दिक्कत आ सकती है अगर आपका हाथ वगैरह यहाँ पर
थोड़ा ऐसे मान लो गीला है या कुछ फिसल रहा है तो इसको यूज़ करने में दिक्कत आएगी। बाकी ये प्रीमियम ही लग रहा है, ठीक ही लग रहा है, कोई प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं लग रहा। बाकी आप इसको ऐसे प्रेस भी कर सकते हो, पर आप देख रहे हो ये पॉज करने के लिए आपको प्रेस करना पड़ेगा, लेकिन प्रेस करने वाला मैकेनिज्म कंप्लीटली यूज़ करना पॉसिबल ही नहीं, आपको 2 हाथ लगाना पड़ेगा, और 2 हाथ लगाना सही नहीं लगता। मैं आपको सिमिलर इस वाले कीबोर्ड में दिखाता हूँ। यहाँ पर भी मेरे पास ये फीचर अवेलेबल था, पर इसमें वॉल्यूम जो नॉब है ना वो ज़्यादा टैक्टिकल फील होता है, इजी टू यूज़, और ऐसे प्रेस कर सकते हो। तो ये पोजिशनिंग इसकी थोड़ी सी गलत है, बिकॉज आप देखो मतलब सजेशन तो ऐसे कुछ खास वो मानेंगे नहीं, कोई देख भी नहीं रहा होगा ये वीडियो, बट अगर इसकी जगह पे आप यहाँ पर EvoFox डाल देते और यहाँ पर आप एक रोटेटिंग नॉब डाल देते तो यहाँ पे जगह बनाई जा सकती थी एक इस तरह के नॉब के लिए, और वो काफ़ी ज़्यादा इजी टू यूज़ रहता और बेहतर ही रहता मेरे हिसाब से। बाकी अगर आप बात करते हो तो यहाँ पर आपको ये ब्लैक कीज़ मिलती हैं और यहाँ पे आपको कुछ ग्रे कीज़ भी मिलती हैं। तो अगर आप ऐसे नॉर्मली बात करें ना तो बहुत ज़्यादा विजिबिलिटी आपको यहाँ पे नहीं मिलेगी, ऐसा कोई कॉन्ट्रास्ट यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा, जो कि जनरली इस रेंज में सारी कीबोर्ड्स के साथ होगा। अनटिल अनलेस आप वाइट वाली कीज़ मंगाओ तो उसमें भी थोड़ा सही हो सकता है। बाकी टाइप करने में तो चीज़ें ज़्यादा सही लग रही है, और मुझे कीबोर्ड्स का उतना एक्सपीरियंस है नहीं कि मैं आपको बता सकूँ कि इसका साउंड कैसा है। यहाँ पर मेरे पास ये जो ब्लू स्विचेस थे ये टैक्टिकल ब्लू स्विचेस थे, तो ऑफकोर्स ये ज़्यादा क्लिकी होते हैं, इनकी आवाज़ ज़्यादा होती है। उसके कंपैरिजन में रेड स्विचेस बहुत ही ज़्यादा शांत होते हैं, तो वो क्लियरली यहाँ पे नज़र आ रहा है। साउंड भी डिसेंट है, आपको कैमरे से उतना सुनाई नहीं दे रही होगी बिकॉज मैं फ़ोन का ही कैमरा यूज़ कर रहा हूँ, बट ठीक ठाक सा साउंड आ रहा है। जो थिक साउंड होता है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है। अब एक बार मैं इसको पेयर कर लेता हूँ, यहाँ पर आपको ये मोड भी मिलेगा जैसे आप विंडोज़ और मैक के बीच में स्विच कर सकते हो डिपेंडिंग अपॉन किससे आप कनेक्ट कर रहे हो। यहाँ पर आपको इंडिकेटर्स मिल रहे हैं कि आपका लॉक है या नहीं लॉक है। बाकी यहाँ पे सारे बटन और जो चीज़ें आप देख सकते हो। एक बार मैं इसको पहले कनेक्ट करता हूँ वायर से और फिर हम देखते हैं कि किस तरीके से इसकी RGB काम करती है। तो ये जो आपको केबल मिल रहा है ये टाइप सी केबल है और इधर USB है, तो टाइप सी होना अच्छी बात है। अब USB वाला ज़माना चला गया है और टाइप सी के थ्रू आप इसको कनेक्ट कर सकते हो और इसको निकाल भी सकते हो, ये भी काफ़ी अच्छी बात है। ये फिक्स्ड नहीं है यहाँ पर। तो एक बार इसको कनेक्ट करते हैं। वायर की जो लेंथ है वो अगर आप नॉर्मल डेस्क पे सेटअप यूज़ कर रहे हो तो ठीक ही है, कुछ बहुत ज़्यादा लेंथ नहीं है इसकी कि आप इसको बहुत ज़्यादा दूर से भी रख सकते। जैसे मेरा CPU जो है थोड़ा दूर पर है, बाकी मैं लगा के देखता हूँ, बाकी ठीक है, डिसेंट है लेंथ। तो इसको मैंने प्लग इन कर दिया। अब आप ये सीक्वेंस देख पा रहे होगे। मैं एक काम करता हूँ, मैं लाइटें थोड़ी सी कम कर देता हूँ ताकि आपको कीबोर्ड की लाइटें अच्छे से नज़र आ पाए। तो अगर आपका बहुत ब्राइट कमरा है तो मेरे हिसाब से ये RGB विजिबल नहीं होगी। ये तभी आपको काम में आएगी या नज़र आएगी जब आपका कमरा थोड़ा सा लो ब्राइटनेस वाला हो। आप पहले भी देख रहे होगे आपको लाइटें नहीं दिख रही होंगी, बट अभी आई थिंक क्लियरली आपको चीज़ें नज़र आ रही होंगी। तो इस तरीके से कुछ RGB है। अभी सेम ही कलर है, बहुत सारी चीज़ें इसमें आप कस्टमाइज़ कर सकते हो ऐप में जाके। वो कस्टमाइजेशन अभी मैंने किया नहीं है, बट मेरे हिसाब से जो ब्राइटनेस है वो ठीक ही है। बाकी अगर आपको ऐसा चीज़ चाहिए जो बहुत ज़्यादा ब्राइट हो ना तो आप वाइट कलर के कीबोर्ड्स में ही जाएँ, वहाँ पर आपको लाइटें ज़्यादा ब्राइट लगती हैं, ज़्यादा वाइब्रेंट कलर्स आपको नज़र आते हैं। ब्लैक में वो कलर डिम हो ही जाते हैं, चाहे आप कोई भी कीबोर्ड यहाँ पे लो आपको ये इशू देखने को मिलेगा ही। बाकी यहाँ पे जो सारी कीज़ है उनका इंडिविजुअल RGB है, उसको आप एडजस्ट कर सकते हो ऐप में जाके। तो अभी मैंने ऐप वगैरह डाउनलोड नहीं किया, और बहुत सारे पैटर्न्स भी आपको मिल जाएंगे। तो RGB मुझे सही लग रहा है इसका। आपको मैं सारे एंगल से दिखाता हूँ। सेंटर से आप इस तरीके से लगे, अगर आप ऐसे टाइप कर रहे हो तो आपको कुछ इस तरीके से ये दिखने वाला है यहाँ पर जो कलर्स वगैरह हैं। तो ये कुछ ओवरऑल कीबोर्ड का लुक आता है मेरे हिसाब से। अगर आप इस रेंज में एक बढ़िया मैकेनिकल कीबोर्ड ढूंढ रहे हो विद मतलब एक सारे फीचर्स जो आपको मिल जाए ना, आपको कुछ ऐसे बहुत ज़्यादा स्पेशल फीचर्स भी नहीं मिलेंगे, कुछ बहुत ज़्यादा बजट में खतरनाक चीज़ भी नहीं मिल जा रही, बट एक डिसेंट प्रोडक्ट आपको चाहिए तो ये बेस्ट ऑप्शन है। बाकी मेरा अभी कीबोर्ड एक्सपीरियंस ज़्यादा नहीं है तो मैं आपको कंपेयर करके नहीं बता पाऊंगा। मेरे पास कंपैरिजन के लिए केवल ये कीबोर्ड है, और इससे पहले वाला जो कीबोर्ड था वो भी मैं मैकेनिकल यूज़ करता था, बट वो भी इसी रेंज का था, वो भी थोड़ा सस्ता ही था। तो अब तक की मेरी सबसे महंगी कीबोर्ड है ये, बट ज़्यादा ऐसे डिफरेंस नहीं लग रहा है मुझे, ठीक ही लग रहा है यहाँ पे। तो आप देख सकते हो जैसा आपको सही लगे।